अभी हम बनाएंगे क्रीमी फिश। इस तरह से हम फिश को गोल्डन फ्राई करेंगे, इस तरह से तेल में गोल्डन फ्राई कर लेंगे। पहले हम इस तरह से गोल्डन फ्राई किया हुआ हमारा फिश, इस जार में डालेंगे प्याज और इस प्याज को हम मिक्सर में डाल के पीस लेंगे। कढ़ाई में डालेंगे हम तेल क्रीमी फिश के लिए, ये तेल डालेंगे, डालेंगे ये जीरा, ये जीरा को हम पका लेंगे और इसमें डालेंगे काफी सारा प्याज, ये प्याज लंबे लंबे कटे हुए मोटा मोटा, प्याज को मिक्स कर लेंगे इस तरह से। प्याज को मिक्स करेंगे, इसके अंदर डालेंगे ये नमक, ये नमक इसके अंदर डाल लेंगे नमक डालने के बाद इसके अंदर डालेंगे हम ये लाल मिर्च काफी सारा, ये लाल मिर्च पाउडर इसको चला लेंगे इस तरह से, चलाएंगे ताकि हमारा लाल मिर्च जो है वो फ्राई हो जाए। और अब इसमें डालेंगे ये किसी भी प्याज जो मिक्सर में हमने पीस लिया था, ये किसी भी प्याज डाल देंगे और ये प्याज को हम इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। ये प्याज हमारा इसके अंदर मिक्स हो गया है, इसको हम पकाएंगे इसे और स्लो गैस करके हम 2 मिनट के लिए ढक देंगे। हम इसका ढक्कन हटा लेंगे, चला लेते हैं इस तरह से। ये हमारा पिसा हुआ प्याज और कच्चा कटा हुआ प्याज दोनों ही पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ये फिश जिसको हमने डार्क गोल्डन फ्राई कर लिया था, ये फिश इसके अंदर, और इसको इसमें मिक्स कर लेंगे, इसमें इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसके ऊपर हम डालेंगे ये नारियल का दूध, ये नारियल का दूध काफी सारा इसके अंदर डाल लेंगे और गैस को स्लो करेंगे। गैस को स्लो करके नारियल का दूध को इसमें मिक्स करेंगे ये इस तरह से। इस तरह से मिक्स कर लेंगे और स्लो गैस पे हम इसको 1 मिनट तक पकाएंगे। 2 मिनट बाद हम ये ढक्कन हटा लेंगे, ये नारियल का दूध पक चुका है इसके अंदर, और हम इसके ऊपर डालेंगे ये क्रीम, क्योंकि ये हमारा क्रीमी फिश है इसलिए इसके ऊपर ये काफ़ी सारा क्रीम डाल देंगे। तरह से क्रीम डाल लेंगे और ये क्रीम को हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे, इस तरह से मिक्स कर देंगे और इसको 1 मिनट के लिए ढकेंगे। क्रीम हमारा गर्म हो जाएगा, 1 मिनट बाद ढक्कन हटा लेंगे, क्रीम हमारा उबल चुका है। इस पर डालेंगे ये धनिया पत्ता और इसको मिक्स कर लेंगे, तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये रेडी है हमारा क्रीमी फिश।
इसको हम निकाल लेते हैं। सबसे पहले गैस बंद करेंगे और ये क्रीमी फिश को एक बर्तन में निकाल लेंगे और ये रेडी है हमारा क्रीमी फिश।